हेलो एवरीवन। ईशान को थोड़ी सी सर्दी खांसी हुई है। वैसे मैंने डॉक्टर के पास से दवाई ली है, बट मैं एक होम रेमेडी अप्लाई करने वाली हूँ, तो सोचा आप लोग के साथ भी शेयर कर लूँ उसे। इसमें हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। मैंने एक तवे को गर्म कर लिया है और करीब 8 से 10 लहसुन की कलियाँ ली हैं। लहसुन इसलिए क्योंकि वो नेचर में बहुत गर्म रहता है, जो कि कफ को ठीक करने में बहुत हेल्पफुल होता है। इससे बच्चों को बहुत रिलीफ मिलता है। हमें इसे बस हल्का सा गर्म करना है ताकि ये थोड़ा सा लाल कलर हो जाए। ठीक है, इसे ज़्यादा काला नहीं करना, जलाना नहीं है। देखिए बिल्कुल इस तरह हमारा लहसुन अभी लाल हो चुका है। अब हम अपने गैस को बंद कर लेंगे और इसे एक कॉटन के किसी भी कपड़े में निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने लहसुन को इस कॉटन के रुमाल में ले लिया है। ठीक है, और अब इसकी एक पोटली बनाना है इस तरह से, और हल्के हाथ से बच्चे के सीने पर इसकी सेक करनी है। ठीक है, बिल्कुल इस तरह से। आप एक बार देख लीजिएगा अपने हाथ पे टच करके कि कहीं ये लहसुन ज़्यादा गर्म ना हो, वरना बच्चे को चोट लग सकती है। ये एक बहुत ही अच्छी होम रेमेडी है। इससे बच्चों को बहुत रिलीफ मिलता है। अगर आपके बच्चे को भी कफ़ या कोल्ड है तो ये रेमेडी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।